तो फ्रेंड, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद से आप लोग को बैक आने के बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्पेशल फंक्शन। उसके बाद आप लोग को स्पेशल फंक्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को सिस्टम में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। तो दोस्तों, यदि आप टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यही 3 सेटिंग करना है। उसके बाद से आपके टेक्नो पोवा कोर 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।